ये अपना 18 वॉट एलईडी बल्ब है, इसको हम जला के चेक करेंगे। ये अपना जल नहीं रहा है। अब इसको हम खोल के देखेंगे इसमें क्या खराब है। देखते हैं, इसको हमने खोल लिया है। अब इसको हम देखते हैं लगा के होल्डर में। ये अपना ग्लो नहीं कर रहा है, इसके मतलब इसका ड्राइवर भी खराब है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। ये अपनी करते हैं सोल्डरिंग। ये हो गई है अपनी सोल्डरिंग। हम लगा के चेक करेंगे अपना होल्डर में। ये अपना बल्ब जल रहा है, देख सकते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।